देखिए अल्लाह की कुदरत किस तरीके से बादल उड़कर जा रहे हैं। आप पहाड़ के ऊपर से ये बादल उड़ रहा है, सब खूबसूरत नज़ारा है। हम आए थे यहाँ पर एक वाटरफॉल पर, लेकिन बारिश हो रही है। ये जस्ट नीचे वाटरफॉल है इसके, और बारिश हो गई जिसकी वजह से हम यहाँ पर रुक गए हैं। कितना खूबसूरत नज़ारा है, बादल उड़ रहे हैं। सुबहान अल्लाह, ये मेरे अल्लाह की कुदरत है। अल्लाह ने कितनी खूबसूरत दुनिया बनाई है। ज़रा सोचिए, जब दुनिया इतनी खूबसूरत है तो फिर जन्नत का आलम क्या होगा।